कितना उधर से आ रहा है, मत खोलिए गेट। और उधर से आता है गेट पे लगा काम। कहाँ गया देखिए, साला गजब से गिरा था। हम यहाँ से कंचना से आवाज को कर काटवा गजब को। हमारे घरे के करकट के हालत खराब हो गई। लो है लो और देखो कुर्सी कुर्सी और क्या दुकान पर लाइट नीचे लेकिन लाइट अब कर लाइट लगी तो बहुत अच्छा देर तक काटी लाइट सब यहाँ एथी हालत खराब हो गई।